मीडिया पंजाब टीवी देख रहे सारे दर्शकों ਨੂੰ मेरे ਵੱਲੋਂ प्यार भरी सत श्री अकाल। मेरा नाम सविंदर कौर है। मेरे पिता जी का नाम सरदार सुखदेव सिंह ਅਤੇ माता जी का नाम श्रीमती जरनैल कौर है। मेरा पिंड सेखा जिला बरनाला है। मैनू बचपन तो ही कवितावां लिखण का शौक है। मेरिया कवितावां का विषा मौजूदा समाज विच जो कुछ भी हो रहा उसे ते आधारित होंदा है। मैं मीडिया पंजाब टीवी का धन्नवाद करना चाहती हाँ जिन्हों ने मेरे जहे बहुत सारे लोगों को अपनी पहचान बनाने का मौका दिता है। हुण मैं अपनी पहली कविता बारे गल करन लगी हाँ जो कि सरदार भगत सिंह ते लिखी हुई है। इस कविता विच मैं ये गल कहने की कोशिश की है कि हाले तक भी साडे नौजवान वर्ग ने भगत सिंह की सोच को अपनाया नहीं, सगों अपने तरीके अनुसार उस देश भगत की सोच को टाल लिया है। भगत सिंह का जन्मदिन मनाउण दा जो वखरा रिवाज चल पिया है, मैं उस बारे कविता कहन लगी हाँ। मेरे लोकां दी सोच ने मैनू सोचां दे विच पा दिता, मेरे लोकां दी सोच ने मैनू सोचां दे विच पा दिता, शहीदां नालों मैनू वख करके पता नहीं किहड़े रास्ते भटका दिता, मैनू दिलों सत्कार देण लई मेरा चौंक विच बुत बना दिता, मैं हस हस रस्सा चुम्मिया सी मेरे गल फुल्लां दा हार लटका दिता, मैं हस हस रस्सा चुम्मिया सी मेरे गल फुल्लां दा हार लटका दिता, मेरा जन्म मेरे सोने सोने बसंती चोले नूं, मेरे सोने सोने बसंती चोले नूं हुण नवां ही रंग चढ़ा दिता, मेरा जन्म दिन मनाउण लई अजकल वखरा ही रूल बना दिता, मेरा जन्म दिन मनाउण लई अजकल वखरा ही रूल बना दिता, मेरी समाध नूं इन्हां लोकां ने पीर दी दरगाह समझ सजा दिता, दीवियां दी रोशनी कर करके दीवियां दी रोशनी कर करके मैनू अगरबत्तियां नाल महका दिता, मेरी सोच नूं कदे अपनाया नहीं, मेरी सोच नूं कदे अपनाया नहीं, सगों मैनू भी होर उलझा दिता, जिस रब तो सदा मैं दूर रहा मैनू ओही रब बना दिता, मैनू ओही रब बना दिता। मैं अपनी अगली कविता विच राजनीतिक लीडरां बारे लिखा है कि किस तरह वो सोशल नैटवर्क का सहारा लैके भीड़ जोड़न की कोशिश कर रहे हैं। मैं इस विच किसी का विरोध नहीं किया, सगों एक सवाल किया है। फेसबुक, यूट्यूब, टीवी चैनल अते ट्विटर ने राजनीति नूं कैटरीना कैफ बना दिता, हर कोई दीवाना होया फिरदा है, इसने ऐसा जादू चला दिता, नित नवियां स्क्रैपां दे ला तड़के सब नूं घुम्मण घेरियां विच पा दिता, सोनिया गांधी अते मनमोहन सिंह नूं इसने गर्लफ्रेंड ते बॉयफ्रेंड बना दिता, नरेंद्र मोदी दे सिर उत्ते ताज रख के नरेंद्र मोदी दे सिर उत्ते ताज रख के प्रधानमंत्री बनन दा सुपना दिखा दिता, मोदी साहब भी कहंदे मैनू दिओ मौका, मोदी साहब भी कहंदे मैनू दिओ मौका, लगदा उन्हां ने भी गुजरात भुला दिता। पहला गुजरातियां दी तां सुन लो बाबा जी जिन्हां ने तुहानू 2 बार मुख्यमंत्री बना दिता, असी भी फिर तुहानू हस के वोटां पावांगे, असी भी फिर तुहानू हस के वोटां पावांगे जे तुसी पहला गुजरात नूं अमरीका वांग सजा दिता। हुण लोको इस तरह मगर लगना छड्ड देवो, हुण लोको इस तरह मगर लगना छड्ड देवो, तुहाडी इस कमजोरी ने इन्हां दा हौसला वधा दिता, लोकतंत्र गुणा ते नहीं गिनती ते आधारित हुंदा है, लोकतंत्र गुणा ते नहीं गिनती ते आधारित हुंदा है, तुसी इस कहावत नूं भी सच बना दिता, कुर्सी दे भुखे सब लीडरां ने कुर्सी दे भुखे सब लीडरां ने मेरे देश दा पट्ठा बिठा दिता, मेरे देश दा पट्ठा बिठा दिता, मेरे देश दा पट्ठा बिठा दिता। मैं अपनी इस कविता विच फिर तो सोशल नैटवर्क की ही गल की है कि अजकल हर इंसान इस नाल जुड़िया होया है, इसे करके देश की जनता उसे गल नूं सच मान लैंदी है जो कोई भी टीवी चैनल दिखा जाता है। मेरे देश की भोली जनता जिसनों हर कोई बेवकूफ बना जाता, मेरे देश की भोली जनता जिसनों हर कोई बेवकूफ बना जाता, ये ओही सच मान लैंदी है जो कुछ भी टीवी चैनल दिखा जाता। जनता दी इस भोली अदा दा जनता दी इस भोली अदा दा
फिर लीडर फायदा उठाते ने सोशल नैटवर्क का सहारा लैके लोगों की अकल ते पर्दा पाउंदे ने। किवें असी देश नूं अगे चलावांगे, किवें असी देश नूं अगे चलावांगे, रोज़ नवे तरीक़े नाल समझाउंदे ने। असी अमरीका नूं भी पिछे छड्ड देना, असी अमरीका नूं भी पिछे छड्ड देना। पता नहीं की सबज बाग दिखाउंदे ने अपने लिए हमदर्दी लैण खातर, अपने लिए हमदर्दी लैण खातर पता नहीं की ढंग अपनाउंदे ने। एक बार जितन तो बाद एक बार जितन तो बाद मुड़ के ना फेरा पाउंदे ने। जिस जनता दे पैरी हथ लाउंदे सी, जिस जनता दे पैरी हथ लाउंदे सी, फिर उसे नूं ਉਂਗਲਾਂ ते नचाउंदे ने, फिर उसे नूं ਉਂਗਲਾਂ ते नचाउंदे ने। मेरी अगली कविता विच एक धी भारत माता नूं पुछ रही है कि माँ समाज विच इन्ना कुछ गलत हो रहा है, फिर भी तेरा सिंघासन क्यों नहीं डोल रहा। जिस समाज दे आसरे तू मैनू छड्ड दिता, ओही समाज मेरे ते अत्याचार कर रहा है। मैं धी हां भारत माता दी, मैं धी हां भारत माता दी, पहला मान नाल मैं कहंदी सी, पहला मान नाल मैं कहंदी सी। मेरे दुखां ते तकलीफां नूं, मेरे दुखां ते तकलीफां नूं जो अपने सिर उत्ते सहंदी सी। जदों भी मैं घबरा जांदी मुश्किलां तो, जदों भी मैं घबरा जांदी मुश्किलां तो वो अपनी छाती नाल ला लैंदी सी। मैं बच के माड़ियां नज़रां तो, मैं बच के माड़ियां नज़रां तो उसदी गोदी विच जा बहिंदी सी। पर हुण नवीं सदी विच छड्ड मैनू, पर हुण नवीं सदी विच छड्ड मैनू भारत माता ने मुख मोड़ लिया। मोह दियां तंदां नाल जुड़िया सी जो, मोह दियां तंदां नाल जुड़िया सी जो अपना हर एक नाता तोड़ लिया। रूह कंबदी सी बलात्कार सुन के भी, रूह कंबदी सी बलात्कार सुन के भी अज बच्चा बच्चा इह शब्द बोल रहा। अपनियां धीआं दी बेअदबी तक के भी, अपनियां धीआं दी बेअदबी तक के भी क्यों नहीं माँ तेरा सिंघासन डोल रहा, क्यों नहीं माँ तेरा सिंघासन डोल रहा। मेरी अगली कविता विच एक अणजम्मी धी अपनी माँ नूं समाज नाल लड़न दा हौसला करन लई कह रही है ताकि वह जन्म लै सके। समाज विच फैली इस भयानक बीमारी नूं दूर करन दा साहस सिर्फ औरतां ही कर सकदियां हन। माँ मैनू कुख विच ना मार, माँ मैनू कुख विच ना मार, तैनू जो दिन रात सता रहा, पहला अपने उस डर नूं मार, पहला अपने उस डर नूं मार। धीआं नूं जो बोझ समझदी है, धीआं नूं जो बोझ समझदी है, समाज दी भैड़ी सोच नूं मार। चीकां नूं जो अपने कलावे विच लैंदी है, चीकां नूं जो अपने कलावे विच लैंदी है, उस चंदरी काली रात नूं मार, उस चंदरी काली रात नूं मार। सरेआम जो अत्याचार करे, सरेआम जो अत्याचार करे, उस दुध चिट्टी प्रभात नूं मार, उस दुध चिट्टी प्रभात नूं मार। ਧੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਬੋਤਲਾਂ ਲਿਖਦੇ ਜੋ, ਧੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਬੋਤਲਾਂ ਲਿਖਦੇ ਜੋ, ਉਹਨਾਂ ਬੇਗੈਰਤ ਗੀਤਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰ, ਉਹਨਾਂ ਬੇਗੈਰਤ ਗੀਤਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰ। ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜੋ ਨੰਗੇਜ਼ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜੋ ਨੰਗੇਜ਼ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਬੇਸ਼ਰਮ ਫਿਲਮਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰ। ਆਪਣਾ ਹੌਸਲਾ ਬੁਲੰਦ ਕਰ ਲੈ ਮਾਂ, ਆਪਣਾ ਹੌਸਲਾ ਬੁਲੰਦ ਕਰ ਲੈ ਮਾਂ, ਤੂੰ ਇਕੱਲੀ नहीं काफिला बन जावेगा, तू इकल्ली नहीं काफिला बन जावेगा। तेरे इस कदम नाल मां, तेरे इस एक कदम नाल मां, यह गंदा समाज सुधर जाएगा, यह गंदा समाज सुधर जाएगा। मैं अपनी अगली कविता विच, मैं अपनी अगली कविता विच हिम्मत ते हौसले का जिक्र किया है कि जेकर साडे मनां विच किसी भी बुराई नाल लड़न दी हिम्मत अते हौसला है तो साडी जित जरूर होवेगी। पता नहीं क्यों, पता नहीं क्यों भै जिहा आउंदा ये सोच के भी, पता नहीं क्यों भै जिहा आउंदा ये सोच के भी, जदों कदम बाहर रखदियां, जदों कदम बाहर रखदियां, की पता किस मोड़ उत्ते, की पता किस मोड़ उत्ते कोई दरिंदा बैठा होवे, कोई मैली नज़र बिट बिट तकदी होवे, कोई मैली नज़र बिट बिट तकदी होवे। फिर हौसला करके,
फिर हौसला करके मन विच सोचदी हाँ, मेरी हिम्मत वड्डी है, मेरी हिम्मत वड्डी है कि जमाने दी हवस। इसे तरह फिर तुर पैंदी हाँ, इसे तरह फिर तुर पैंदी हाँ, अपने आप उत्ते विश्वास करके, अपने आप उत्ते विश्वास करके कि एक दिन जरूर बदल देवांगी, कि एक दिन जरूर बदल देवांगी समाज दी भैड़ी सोच नूं। जो औरत नूं जुत्ती समझ के, जो औरत नूं जुत्ती समझ के अत्याचार करदी है, बलात्कार करदी है, एक दिन जरूर बदल देवांगी समाज दी भैड़ी सोच नूं, समाज दी भैड़ी सोच नूं। मैं अपनी अगली कविता विच पंजाब सरकार द्वारा चलाई गई मुहिम नन्ही शां दा जिक्र किया है कि सिर्फ बूटा लगा दे नाल ही जिम्मेवारी खत्म नहीं हो जाती। बूटा दरख्त तां ही बनता है जेकर उसकी देख रेख की जाए। पंजाब दीयां नन्हियां छावां हाले भी रुड़ रही हैं। बंजर अते रतेली जमीन अंदर, बंजर अते रतेली जमीन अंदर बूटा नन्ही छां दा लगा बैठे, बूटा नन्ही छां दा लगा बैठे, बधेगा फुलेगा अते फल देवेगा, बधेगा फुलेगा अते फल देवेगा। अखां विच सुपना भी सजा बैठे, तपदी धुप विच छड्ड नन्ही छां नूं, तपदी धुप विच छड्ड नन्ही छां नूं, खुद एसी कमरिਆਂ विच जा बैठे। पर नन्हियां छावां तां हर रोज, पर नन्हियां छावां तां हर रोज दम तोड़ रहीआं ने कुखां अंदर। जिस्म दे भुखे लोग नोच रहे ने नन्हियां छावां नूं। पढ़ लिख के रोजगार पाउण दी खातर भी, पढ़ लिख के रोजगार पाउण दी खातर भी मच के मर रहीआं ने नन्हियां छावां। अपने घर दा गुजारा चलाउण खातर, अपने घर दा गुजारा चलाउण खातर खेतां विच मजदूरी कर रहीआं ने नन्हियां छावां। अपने हत्थां विच भांडा फड़ के, अपने हत्थां विच भांडा फड़ के भीख मंग रहीआं ने नन्हियां छावां। रोज सवेरे झोली बन के, रोज सवेरे झोली बन के कागज चुग रहीआं ने नन्हियां छावां, कागज चुग रहीआं ने नन्हियां छावां। अपनी मां नाल डोलू फड़ के, अपनी मां नाल डोलू फड़ के रोज कूड़ा सुट्टण जांदियां ने नन्हियां छावां, रोज कूड़ा सुट्टण जांदियां ने नन्हियां छावां। जे तुसीं नन्ही छां नूं बचाउणा, जे तुसीं नन्ही छां नूं बचाउणा, इस नूं संघਣਾ दरख्त बनाउणा, पहलां अपने आप नूं तैयार करो, पहलां अपने आप नूं तैयार करो। इन्हां गल्लां ते भी विचार करो, इन्हां धीआं दी भी सार लवो, इन्हां धीआं दी भी सार लवो। मैं अपनी इस कविता विच सरकार दे फोके वादियां दा जिक्र किया है कि जनता विचारी भोली है, हर वादे ते यकीन कर लैंदी है, पर सरकारां तां सरकारां हुंदियां हन। बेशक लोकां ने मौका दे दिता, बेशक लोकां ने मौका दे दिता, दूसरी बार फिर बन गई सरकार, दूसरी बार फिर बन गई सरकार। पर हाले तक भी फुल खिड़े ना, पर हाले तक भी फुल खिड़े ना, ना घरां विच आई बहार, ना घरां विच आई बहार। रोजगार किसे नूं दिता नहीं, रोजगार किसे नूं दिता नहीं, नौजवान फिरदे बेरोजगार, नौजवान फिरदे बेरोजगार। ढिड भरन नूं रोटी मिलदी ना, ढिड भरन नूं रोटी मिलदी ना, हर थां नशियां दी परमार, हर थां नशियां दी परमार। रुकन दा नाम नहीं लै रहा, रुकन दा नाम नहीं लै रहा, धीआं उत्ते हो रहा अत्याचार, धीआं उत्ते हो रहा अत्याचार। पता नहीं कदों जाके खत्म होवेगा, पता नहीं कदों जाके खत्म होवेगा, दुखां दा इह घोर अंधकार, दुखां दा इह घोर अंधकार। लखां सुपने दिखा के वोटां लै लईआं, लखां सुपने दिखा के वोटां लै लईआं, हाले तक एक भी ना कीता साकार। लोकां नाल वादे करके मुकर गई, लोकां नाल वादे करके मुकर गई। यह धोखेबाज सरकार, यह धोखेबाज सरकार। मैं अपनी यह कविता उस टाइम लिखी सी जदों पंजाब विच जिला परिषद अते सरपंची दीआं वोटां पईआं सन। उस टाइम जो कुछ भी हो रहा सी उसनूं मैं अपनी कविता राहीं बयान कीता सी।
मैं लख बारी सदके जावां, मैं लख वारी सदके जावां मेरे पंजाब दी सरकारे। जनता तो वोटां लैण लई, जनता तो वोटां लैण लई की लाउंदी झूठे लारे। इत्थे नन्नियां छावां रुलदियां, इत्थे नन्नियां छावां रुलदियां मैं देखिया दिन दिहाड़े। तेरी मनमानी दे हंझू रो के, तेरी मनमानी दे हंझू रो के अज पानी भी हो गए खारे। हाड़े वास्ता तेनू रब दा, हाड़े वास्ता तेनू रब दा हुण ना पाई होर पवाड़े, हुण ना पाई होर पवाड़े। तेरी जिला परिषद चोणां ने, तेरी जिला परिषद चोणां ने पता नहीं किन्ने ही घर उजाड़े। इस बार तेरी सरपंची ने, इस बार तेरी सरपंची ने किवें हुल्लड़ मचाई सारे। चौधर पिंडां दी लैन लई, चौधर पिंडां दी लैन लई पता नहीं की हुंदे कारे, पता नहीं की हुंदे कारे। हुण तू खैड़ा छड्ड पंजाब दा, हुण तू खैड़ा छड्ड पंजाब दा लोकी रहण अमन नाल सारे, लोकी रहण अमन नाल सारे। मेरी अगली कविता विच मैं पंजाबी माँ बोली दी दशा नूं बयान किया है कि किस तरह हर कोई अंग्रेजी दे पिछे लग तुरिया। बेशक अंग्रेजी समय की जरूरत है, पर माँ बोली का सत्कार उस तो भी वध जरूरी है। एक बुढ़ी बेजान औरत, एक बुढ़ी बेजान औरत गल विच बालां दे हार पाके दूर बैठी रो रही सी, दूर बैठी रो रही सी। बिल्कुल उसदे कोल एक नौजवान कुड़ी भविख दे सोहने सुपने संजो रही सी। कोल जाके देखिया तां, कोल जाके देखिया तां बुढ़ी औरत मैनू अपनी मां लगी, रुखां वर्गी ठंडी छां लगी। उसने मैनू कोल बुला लिया, उसने मैनू कोल बुला लिया, फिर अपने गल नाल ला लिया, फिर अपने गल नाल ला लिया। रो रो के वो कहन लगी, रो रो के वो कहन लगी कि तू भी मेरी पहचान भुल गया। लगदा तू भी इस कुड़ी दे सोहणे रंग रूप उत्ते डुल गया। फिर वो चुप होके कुछ बोलन लगी, फिर वो चुप होके कुछ बोलन लगी, अपना दुखड़ा फोलन लगी। मैनू तुसी पुत्रो विसारो ना, इस तरह ठोकरा मारो ना। जी सदके तुसी उस कुड़ी नू अपना लेना, जी सदके तुसी उस कुड़ी नू अपना लेना। बेशक अपना हम सफर भी बना लेना, बेशक अपना हम सफर भी बना लेना। होर मैं थोड़े तो कुछ मंगना नहीं, होर मैं थोड़े तो कुछ मंगना नहीं। बस अपने दिला विच मेरे लिए जगह बचा लेना, बस अपने दिला विच मेरे लिए जगह बचा लेना। इन्ना कह के वो दूर हो गई, इन्ना कह के वो दूर हो गई। पता नहीं केड़े अंबरां विच खो गई, पता नहीं केड़े अंबरां विच खो गई। जिसने मिठे बोलां नाल, जिसने मिठे बोलां नाल मिसरी घोली सी। लगदा ओ बुढ़ी औरत मेरी पंजाबी मां बोली सी, लगदा ओ बुढ़ी औरत मेरी पंजाबी मां बोली सी। इस कविता विच मैं पंजाब दे नौजवान वर्ग का जिक्र किया है, जो अपने आप नूं गीतां विच माण नाल पंजाबी तां कहंदे हन, पर अपने विरसे तो लगातार दूर होंदे जा रहे हैं, जिन्हां ने भगत सिंह दी विचारधारा दे अर्थ ही बदल के रख दिते हैं। सरदार भगत सिंह दा फैन अखवाउण वाले, सरदार भगत सिंह दा फैन अखवाउण वाले, सज्जे डोले ते शेर दा टैटू बनाउण वाले। खेतां विच जाके कदे डक्का तोड़दे नहीं, खेतां विच जाके कदे डक्का तोड़दे नहीं। अपने आप नूं पुੱਤ जट दा कहाउण वाले। खुद तां इह कुराहे पए फिरदे ने, खुद तां इह कुराहे पए फिरदे ने, लोकां नूं विरसे दीआं बातां समझाउण वाले। रात दिन इह जलूस कढदे रहिंदे ने, रात दिन इह जलूस कढदे रहिंदे ने। पंजाबी सभ्याचार नूं गीतां राहीं गाउण वाले, पंजाबी सभ्याचार नूं गीतां राहीं गाउण वाले। ਧੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਦੀਆਂ ਇੱਜ਼ਤਾਂ ਰੋਲਣ ਇਹ, ਧੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਦੀਆਂ ਇੱਜ਼ਤਾਂ ਰੋਲਣ ਇਹ।
ਵੱਡੇ ਵੈਰੀਆਂ ਨੂੰ ਮਾਰ ਮਕਾਉਣ ਵਾਲੇ, ਵੱਡੇ ਵੈਲੀਆਂ ਨੂੰ ਮਾਰ ਮਕਾਉਣ ਵਾਲੇ। ਨਸ਼ੇ ਖਾ ਖਾ ਕੇ ਸਿਹਤਾਂ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਨਸ਼ੇ ਖਾ ਖਾ ਕੇ ਸਿਹਤਾਂ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਕਬੱਡੀ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਵਿੱਚ ਧੁੰਮਾਂ ਪਾਉਣ ਵਾਲੇ। ਪੜ੍ਹਾਈ ਤੋਂ ਰਹਿਣ ਕੋਹਾਂ ਦੂਰ ਸਦਾ, ਪੜ੍ਹਾਈ ਤੋਂ ਰਹਿਣ ਕੋਹਾਂ ਦੂਰ ਸਦਾ, ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਡੇਰੇ ਲਾਉਣ ਵਾਲੇ, ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਡੇਰੇ ਲਾਉਣ ਵਾਲੇ। ਆਪਣੀ ਇਸ ਕਵਿਤਾ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਨੌਜਵਾਨ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਕਹਿਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਸਿਰਫ ਪੋਸਟਰ ਲਗਾਉਣ ਨਾਲ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਯੂਥ ਆਗੂ ਬਣਨ ਨਾਲ ਸਮਾਜ ਦਾ ਵਿਕਾਸ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਇਸ ਦੇ ਲਈ ਤਾਂ ਆਪਸੀ ਭਾਈਚਾਰੇ ਅਤੇ ਸਖਤ ਮਿਹਨਤ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਇਹੀ ਕਹਾਂਗੀ ਕਿ ਆਪਣੀ ਤਾਕਤ ਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਖੁਦ ਕਰੋ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਾ ਕਰਨ ਦਿਓ। ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕਦੇ ਬਾਹਰ ਜਾਂਦੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕਦੇ ਬਾਹਰ ਜਾਂਦੀ ਹਾਂ ਤਾਂ ਅਕਸਰ ਦੇਖਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਮੇਰੇ ਨੌਜਵਾਨ ਵੀਰਾਂ ਦੇ ਪੋਸਟਰ ਸੋਹਣੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਫੋਟੋਆਂ ਨਾਲ ਸਿੰਗਾਰੇ ਹੋਏ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਰੌਣਕ ਨੂੰ ਚਾਰ ਚੰਨ ਲਗਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਪਰ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਇਹ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਪਰ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਇਹ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਕਿ ਆਖਿਰ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਜਾਂ ਤਾਂ ਇਹ ਆਪਣਾ ਸਟੇਟਸ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਜਾਂ ਤਾਂ ਇਹ ਆਪਣਾ ਸਟੇਟਸ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਜਾਨ ਇਬਰਾਹਿਮ ਕਹਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਫਿਰ ਸਮਝ ਆਇਆ, ਫਿਰ ਸਮਝ ਆਇਆ ਸਾਰਾ ਚੱਕਰ ਤਾਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਵਾਲੇ ਲੀਡਰਾਂ ਦਾ, ਸਾਰਾ ਚੱਕਰ ਤਾਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਵਾਲੇ ਲੀਡਰਾਂ ਦਾ, ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਵਿਚਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਉੱਲੂ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਵਿਚਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਉੱਲੂ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਯੂਥ ਆਗੂਆਂ ਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾਮ ਦੇ ਕੇ, ਯੂਥ ਆਗੂਆਂ ਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾਮ ਦੇ ਕੇ ਫਿਰ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਲੜਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਨੌਜਵਾਨ ਵੀਰੋ, ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਮੇਰੇ ਨੌਜਵਾਨ ਵੀਰੋ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਤਾਕਤ ਤੋਂ ਘਬਰਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੀ ਤਾਕਤ ਤੋਂ ਘਬਰਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਪਾਰਟੀਬਾਜ਼ੀ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਉੱਠ ਕੇ ਤੁਸੀਂ, ਪਾਰਟੀਬਾਜ਼ੀ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਉੱਠ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਲੀਡਰਾਂ ਨੂੰ ਸਬਕ ਸਿਖਾ ਦੇਣਾ, ਇਹਨਾਂ ਲੀਡਰਾਂ ਨੂੰ ਸਬਕ ਸਿਖਾ ਦੇਣਾ। ਮੇਰੇ ਸੋਹਣੇ ਭਾਰਤ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ, ਮੇਰੇ ਸੋਹਣੇ ਭਾਰਤ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਸੋਨੇ ਦੀ ਚਿੜੀ ਬਣਾ ਦੇਣਾ। ਪੋਸਟਰ ਫਾੜ ਕੇ ਨਿਕਲੇ ਹੀਰੋ, ਪੋਸਟਰ ਫਾੜ ਕੇ ਨਿਕਲੇ ਹੀਰੋ, ਕੁਝ ਐਸਾ ਜਾਦੂ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾ ਦੇਣਾ, ਕੁਝ ਐਸਾ ਜਾਦੂ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾ ਦੇਣਾ। ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਅਗਲੀ ਕਵਿਤਾ ਵਿੱਚ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਬਦਲ ਜਾਣ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ ਪੈਸਾ ਤਾਂ ਦਿਨੋਂ ਦਿਨ ਵੱਧਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਪਰ ਪਿਆਰ ਬਿਲਕੁਲ ਖਤਮ ਹੁੰਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਰਿਸ਼ਤੇ ਨਾਤੇ ਟੁੱਟਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਨ, ਸਭ ਕੁਝ ਬਦਲਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਆਪਣੀ ਇਸ ਕਵਿਤਾ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਬਦਲ ਜਾਣ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ ਪੈਸਾ ਤਾਂ ਦਿਨੋਂ ਦਿਨ ਵੱਧਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਪਰ ਪਿਆਰ ਬਿਲਕੁਲ ਖਤਮ ਹੁੰਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਰਿਸ਼ਤੇ ਨਾਤੇ ਟੁੱਟਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਨ, ਸਭ ਕੁਝ ਬਦਲਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਬਦਲ ਗਈ ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਲੋਕੋ, ਬਦਲ ਗਈ ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਲੋਕੋ, ਬਦਲ ਸਾਰਾ ਸੰਸਾਰ ਗਿਆ, ਟੁੱਟ ਗਏ ਸਾਰੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਨਾਤੇ, ਉੱਡ ਦਿਲਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਪਿਆਰ ਗਿਆ। ਜਿੱਥੇ ਇਕੱਠੇ ਮਿਲ ਕੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ, ਜਿੱਥੇ ਇਕੱਠੇ ਮਿਲ ਕੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ, ਨਾ ਉਹ ਘਰ ਪਰਿਵਾਰ ਰਿਹਾ। ਭੈਣਾਂ ਭਾਈਆਂ ਵਿੱਚ ਵੰਡੀਆਂ ਪੈ ਗਈਆਂ, ਭੈਣਾਂ ਭਾਈਆਂ ਵਿੱਚ ਵੰਡੀਆਂ ਪੈ ਗਈਆਂ, ਨਾ ਰੱਖੜੀ ਵਾਲਾ ਤਿਉਹਾਰ ਰਿਹਾ, ਨਾ ਰੱਖੜੀ ਵਾਲਾ ਤਿਉਹਾਰ ਰਿਹਾ। ਹੱਕ ਸੱਚ ਲਈ ਜੋ ਕਰੇ ਲੜਾਈ, ਹੱਕ ਸੱਚ ਲਈ ਜੋ ਕਰੇ ਲੜਾਈ, ਨਾ ਉਹ ਸਿੰਘ ਸਰਦਾਰ ਰਿਹਾ। ਜੰਮਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਮਾਰ ਦਿੰਦੇ, ਜੰਮਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਮਾਰ ਦਿੰਦੇ, ਨਾ ਧੀਆਂ ਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਰਿਹਾ, ਨਾ ਧੀਆਂ ਦਾ ਸਤਿਕਾਰ ਰਿਹਾ। ਪੈਸੇ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗ ਗਈ ਦੁਨੀਆ, ਪੈਸੇ ਪਿੱਛੇ ਲੱਗ ਗਈ ਦੁਨੀਆ, ਪੈਸਾ ਹੀ ਸਭ ਨੂੰ ਮਾਰ ਰਿਹਾ। ਫੋਟੋ ਫਰੇਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੜਿਆ ਹੋਇਆ, ਫੋਟੋ ਫਰੇਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੜਿਆ ਹੋਇਆ ਸੱਭਿਆਚਾਰ ਵੀ ਤਾਹਾਂ ਮਾਰ ਰਿਹਾ। ਜਿੱਥੇ ਸੱਥਾਂ ਵਿੱਚ ਰੌਣਕ ਰਹਿੰਦੀ ਸੀ, ਜਿੱਥੇ ਸੱਥਾਂ ਵਿੱਚ ਰੌਣਕ ਰਹਿੰਦੀ ਸੀ, ਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਵਾਲਾ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਰਿਹਾ, ਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਵਾਲਾ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਰਿਹਾ। ਵਿਆਹ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਦੇ ਤਰੀਕੇ ਵੀ ਬਦਲ ਗਏ, ਵਿਆਹ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਦੇ ਤਰੀਕੇ ਵੀ ਬਦਲ ਗਏ, ਨਾ ਪੁਰਾਣਾ ਕੋਈ ਰਿਵਾਜ ਰਿਹਾ, ਨਾ ਪੁਰਾਣਾ ਕੋਈ ਰਿਵਾਜ ਰਿਹਾ। ਦੁਸ਼ਮਣ ਨੂੰ ਵੀ ਹੱਸ ਕੇ ਜਿੱਤਣ ਵਾਲਾ, ਦੁਸ਼ਮਣ ਨੂੰ ਵੀ ਹੱਸ ਕੇ ਜਿੱਤਣ ਵਾਲਾ, ਨਾ ਉਹ ਕੋਈ ਅੰਦਾਜ਼ ਰਿਹਾ, ਨਾ ਉਹ ਕੋਈ ਅੰਦਾਜ਼ ਰਿਹਾ। ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਇਸ ਕਵਿਤਾ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੇਸ਼ ਭਗਤਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਹੈ
जो देश कौम लई कुर्बान होने का जज्बा रखते हैं, जो किसी भी जालम ताकत तो घबराते नहीं, सगों उसका डट के मुकाबला करते हैं। बहुत घट लोग जन्म लेंदे ने, बहुत घट लोग जन्म लेंदे ने जो समाज सेवा लई आउंदे ने। अपने जीवन की कीमती पूंजी, अपने जीवन की कीमती पूंजी ਉਹ कौम दे लेखे लाउंदे ने। जुलम नाल टक्कर लैण लई, जुलम नाल टक्कर लैण लई ਉਹ कदम अगे ਵਧਾਉਂਦੇ ने। दुखा मुसीबतां ते तकलीफां तो, दुखा मुसीबतां ते तकलीफां तो ਉਹ बिल्कुल ना घबराਉਂਦੇ ने। देश अपने नूं आज़ाद कराउण लई, देश अपने नूं आज़ाद कराउण लई रस्सा चुम के गल विच पाउंदे ने। भाजी मोड़ते ने अक्सर दूनी करके, भाजी मोड़ते ने अक्सर दूनी करके झट बैरी नूं मार मुकाउंदे ने। धीआं भैणां दे हक्कां दी करन राखी, धीआं भैणां दे हक्कां दी करन राखी ਉਹ वीर दा धर्म निभाउंदे ने। अपनी जिद्द अते विश्वास अगे, अपनी जिद्द अते विश्वास अगे हुक्मरानां दा सिर झुकाउंदे ने। दिलां विचों नफरतां दूर करके, दिलां विचों नफरतां दूर करके अमन शांति दा दीप जगाउंदे ने। दिन रात मेहनतां कर करके, दिन रात मेहनतां कर करके मिट्टी विचों सोना उगाउंदे ने। बुलंद हौसले अते उच्ची सोच वाले ही, बुलंद हौसले अते उच्ची सोच वाले ही सच्चे देश भगत अखवाउंदे ने, सच्चे देश भगत अखवाउंदे ने। मेरी इस कविता विच मैं उन्हां मजदूर लोकां दा जिक्र कीता है जो दिन रात सख्त मेहनत अते मजदूरी करके भी अपना गुजारा नहीं कर सकते। बढ़ रही महंगाई, बढ़ रही महंगाई ने उन्होंने लाचार बना के रख दिता है। दिन रात मेहनत करके भी, दिन रात मेहनत करके भी कोई मजदूर गुजारा नहीं कर सकता। मिट्टी विचों सोना उगा के भी, मिट्टी विचों सोना उगा के भी खाली ढिड नहीं भर सकता। बहु मंजिली इमारतां उसार के भी, बहु मंजिली इमारतां उसार के भी अपने लिए कमरा खड़ा नहीं कर सकता। आखिर क्यों, आखिर क्यों यह हनेरा छा रहा? कौन है, कौन है जो इसनूं फैला रहा? महंगाई दा यह काला भूत, महंगाई दा यह काला भूत क्यों गरीबां नूं ही खा रहा, क्यों गरीबां नूं ही खा रहा? सिर रखी करजियां दी पंड दा, सिर रखी करजियां दी पंड दा क्यों होर भार वधा रहा? ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲਾਂ ही दुखा ने मार सुट्टे, ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲਾਂ ही दुखा ने मार सुट्टे क्यों उन्हां गरीबां नूं तड़फा रहा, क्यों उन्हां गरीबां नूं तड़फा रहा। अपनी इस कविता विच मैं गरीब लोकां दी जिंदगी बारे ही लिखा है कि वड्डियां वड्डियां कोठियां विच रहण वाले लोकां नूं की पता कि गरीब लोग अपने घरां विच किस तरह गुजारा करते हैं। आलीशान कोठियां विच रहण वाले, आलीशान कोठियां विच रहण वाले कदे गरीबां दे वेड़े आके तां देखण। पीजे बादाम ते पिस्ते खाण वाले, पीजे बादाम ते पिस्ते खाण वाले कदे पानी नाल रोटी खा के तां देखण। ਜਿਹੜੇ हर ਕੰਮ नौकरां तो करवाउंदे ने, ਜਿਹੜੇ हर ਕੰਮ नौकरां तो करवाउंदे ने कदे झाड़ू पोचा ला के तां देखण। रंग बिरंगिया रोशनियां विच घूमण वाले, रंग बिरंगिया रोशनियां विच घूमण वाले कदे हनेरियां विच जाके तां देखण। कीमती जुत्तियां दे शौक रखण वाले, कीमती जुत्तियां दे शौक रखण वाले कदे टुट्टियां चप्पलां पा के तां देखण। एसी कमरियां विच नींद लैण वाले, एसी कमरियां विच नींद लैण वाले कदे गर्मी विच मंजा ढा के तां देखण। फिर पता लगेगा जिंदगी दे सच्चाई दा, फिर पता लगेगा जिंदगी दे सच्चाई दा, मेहनत नाल कीती कमाई दा। सारा दिन मर मर के भी, सारा दिन मर मर के भी किवें घर दा गुजारा चलाईदा, किवें घर दा गुजारा चलाईदा। मैं अपनी इस कविता विच उस गायक बारे लिखा है, मैं अपनी इस कविता विच उस गायक बारे लिखा है जिसने चंडीगढ़ दीआं कुड़ियां दी तारीफ इस तरीके नाल कीती है कि बहुत सारे लोगों नूं सोचण लई मजबूर कर दिता है कि वो अपनी कुड़ियां नूं चंडीगढ़ विच पढ़न दा मौका देण जां ना देण।
मेरे वीर मैं सोचा सी, मेरे वीर मैं सोचा सी कि मैं भी अगे आवांगी। विदेश विच पढ़न दी हैसियत तां नहीं, विदेश विच पढ़न दी हैसियत तां नहीं, पर फिर भी चंडीगढ़ तक जरूर जावांगी। अपनी मेहनत ते विश्वास इन्ना सी, अपनी मेहनत ते विश्वास इन्ना सी कि गल विच गोल्ड मैडल पावांगी। एक बार पढ़न लई मौका लैण खातर, एक बार पढ़न लई मौका लैण खातर मैं अपने परिवार नूं समझावांगी। पर मेरे वीर, मेरे तो पहला तू पता नहीं की समझा दिता। पर मेरे वीर, मेरे तो पहला तू पता नहीं की समझा दिता। बहुत सारियां कुड़ियां दे सुपने नूं तू सिर्फ एक सुपना ही बना दिता। चंडीगढ़ जहे खूबसूरत शहर नूं, चंडीगढ़ जहे खूबसूरत शहर नूं तू एक आशकी दा अड्डा बना दिता, तू एक आशकी दा अड्डा बना दिता। चंडीगढ़ विच कुड़ियां दी इज्जत नहीं, सब दे दिमाग विच इह पा दिता। चंडीगढ़ विच कुड़ियां दी इज्जत नहीं, सब दे दिमाग विच इह पा दिता। उथों दे फैशन अते खूबसूरती नूं, उथों दे फैशन अते खूबसूरती नूं तू अत ने भी अत कह के गा दिता, तू अत ने भी अत कह के गा दिता। तेनू पता नहीं की मिलिया होना, तेनू पता नहीं की मिलिया होना, पर तू पता नहीं किन्नियां धीआं दे अरमानां नूं मिट्टी विच मिला दिता, मिट्टी विच मिला दिता। मैं अपनी इस कविता विच अखौती बाबियां बारे लिखा है कि वो किस तरह लोकां दी अन्नी शरधा दा फायदा उठाते हैं ते जनता बिना कुछ सोचे समझे किसी नूं भी अंतरजामी बाबे दा रुतबा दे दिंदी है, उसकी पूजा करती है। भुख मरी तो तंग आके, भुख मरी तो तंग आके बैठ डेरे विच गया आण बाबा। कदे चोपड़ियां रोटियां नूं तरसदा सी, कदे चोपड़ियां रोटियां नूं तरसदा सी, हुण लग्गा मलाई खाण बाबा। जिस दे पल्ले सिर्फ ठोकरां सी, जिस दे पल्ले सिर्फ ठोकरां सी, हुण बन गया वड्डा धनवान बाबा। ਸਕੂਲ ਦਾ ਮੂੰਹ ਜਿਸਨੇ ਦੇਖਿਆ ਨਹੀਂ, ਸਕੂਲ ਦਾ ਮੂੰਹ ਜਿਸਨੇ ਦੇਖਿਆ ਨਹੀਂ, ਅੱਜ ਵੰਡਦਾ ਸਭ ਨੂੰ ਗਿਆਨ ਬਾਬਾ। ਅੱਖਾਂ ਮੀਟ ਕੇ ਬਾਲਾਂ ਵਿੱਚ ਰਾਖ ਪਾਈ, ਅੱਖਾਂ ਮੀਟ ਕੇ ਬਾਲਾਂ ਵਿੱਚ ਰਾਖ ਪਾਈ, ਲੋਕ ਵੇਖ ਕੇ ਹੁਣ ਹੈਰਾਨ ਬਾਬਾ। ਸੱਚੇ ਰੱਬ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ ਲਈ, ਸੱਚੇ ਰੱਬ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਨ ਲਈ ਹੁਣ ਹੋ ਗਿਆ ਅੰਤਰ ਧਿਆਨ ਬਾਬਾ। ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਦਰਸ਼ਨ ਦੇਣ ਵੇਲੇ, ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਦਰਸ਼ਨ ਦੇਣ ਵੇਲੇ गरीब अमीर दी रखे पहचान बाबा। सारी दुनिया दा भला करन लई, सारी दुनिया दा भला करन लई लगा विदेश विच भी जान बाबा। 70 साल दा बुढ़ा हो के भी, 70 साल दा बुढ़ा हो के भी समझे अपने आप नूं जवान बाबा, समझे अपने आप नूं जवान बाबा। अपनी इस कविता विच मैं उस इंसान दा तह दिलों धन्नवाद करदी हां जिसने मन विच इन्ना नेक विचार आया, जिसदे एक कदम पुट्टन दी देर सी कि काफले दी गिनती करोड़ां तक पहुंच गई। धन्नवाद है उस इंसान दा, धन्नवाद है उस इंसान दा जिसने मन विच ख्याल आया, जिसने धरती मां दी सुन्नी गोद नूं, जिसने धरती मां दी सुन्नी गोद नूं फिर तो आबाद कर दिखाया। जिसने बंजर होई जमीन ते, जिसने बंजर होई जमीन ते खुशहाली दा दीप जगाया। जिसने रुखां दे दर्द नूं समझ के, जिसने रुखां दे दर्द नूं समझ के अपनी हमदर्दी दा मलम लगाया। जिसने बेजवान रुखां दी तड़फ नूं, जिसने बेजवान रुखां दी तड़फ नूं अपनी बुलंद आवाज बनाया। जिसने एक एक इंसान नूं जोड़ के, जिसने एक एक इंसान नूं जोड़ के लखां लोकां दा काफला बनाया। जिसने एक छोटे पौधे तो शुरुआत करके, जिसने एक छोटे पौधे तो शुरुआत करके अजीत हरियावल लहर नूं घर घर तक पहुंचाया। धन्नवाद है उन्हां सब लोकां दा भी, धन्नवाद है उन्हां सब लोकां दा भी जिन्हां ने मेरे सोहणे पंजाब नूं हरिया भरिया गुलिस्तान बनाया, हरिया भरिया गुलिस्तान बनाया। हुण मैं मीडिया पंजाब टीवी का धन्नवाद करदी हां जिन्हां ने मैनूं आप जी दे रूबरू होण दा मौका दिता है। ते मैं सब तो वध विशेष धन्नवाद अमनदीप सिंह जी का करना चाहुंदी हां
जिन्हां दी बदौलत मैनूं इत्थे आउण दा मौका मिलिया। बाकी मैं अपणियां सारियां गलतियां लई मुआफ़ी मंगदी हां। हो सकदा है मेरे तो कुछ अजिहे शब्द लिखे गए होण जिन्हां नाल किसे नूं तकलीफ होई होवे। मेरा मकसद किसे दा दिल दुखाउणा नहीं। मेरी गलती लई मैनूं माफ़ कर देना। इस आस नाल कि तुहानूं मेरियां कवितावां पसंद आईयां होणगीਆਂ। सत श्री अकाल।